दुनिया की सबसे महंगी साइकिल 26 लाख रुपए की है। इसकी खूबी यह है कि इस साइकिल को अपने हिसाब से कलर बदल सकते हैं और यह महज 5 किलोग्राम का है। इस साइकिल में कार्बन फाइबर से एरोडायनिक तकनीक से बनाई गई है ताकि इसकी गति बढ़ाई जा सके। फ्रांस के मशहूर कंपनी बुगाटी इस साइकिल का निर्माण किया है। फैक्ट नंबर 2, गाइस, मैड्रक नाम का एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसानों की तरह मिलती है तथा इसे काटने पर अंदर से बच्चे की रोने की आवाज आती है। यह पौधा अफ्रीका में पाया जाता है।